अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब। उम्मीद है आप सब ठीक होंगे। तो फ्रेंड्स अभी हम लोग जो है छत पर आए हुए हैं और सुबह सुबह ही जो भी सब बंद है, अभी कुछ भी नहीं खुला हुआ, सबको अभी पट्टे दाना हमने डालना है। लेकिन सबसे पहले हम लोग जो है अपने रैबिट्स देखें आप माशाल्लाह कितने प्यारे प्यारे से। हमारे बच्चे भी जो नए निकले थे वो बाहर आ चुके हैं और ये जो है वो तीनों, दो देखें, तीसरा वो बैठा था और ये 3 है। बाकी जो 2 थे वो एक्सपायर हो गए थे, आप लोगों को पहले ही बता दिया था। वो तब छोटे छोटे से ही थे, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह इन तीनों ने अच्छा सर्वाइव किया और ये जो है बहुत ज़्यादा बड़े हो चुके हैं। तो चलते हैं, इनको निकालते हैं, पहले इनको पट्टे डालते हैं और आपको निकाल के भी दिखाते हैं। तो चलिए आए ब्लॉग को शुरू करते हैं। वीडियो को लाइक कर दें और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर दें। हम चलते हैं वीडियो। हमारे जो है नेबिट्स वो लूसन खाते हैं और हमारी बकरियाँ जो है वो शटाला खाती हैं, जो कि स्टोरेज के अंदर पड़ा हुआ है। और मैंने अभी ये स्टोरेज के अंदर से निकाल के जो है कुल्ली के अंदर डालना है। और आप सोच रहे हो बकरियाँ खाएँ, तो बकरियाँ जो है वो दोनों अंदर बन गई हैं, अभी जो है उनको बाहर भी निकालें। तो इसके अंदर से जो है लूसन ले लेते हैं, थोड़ा थोड़ा करके डालते हैं, क्योंकि ज़्यादा डालते हैं फिर ख़राब कर देते हैं। तो इसलिए हम इनको थोड़ा थोड़ा करके डाल देते हैं और जो है फिर जो है ये खाते हैं। ये लो आ जाओ, जो आओ इधर आओ, इधर आओ। तो फ्रेंड्स ये देखें माशाल्लाह कितना ज़्यादा प्यारा लग रहा है। हमारे पास ये एक बेबी मैंने पकड़ लिया है। हेलो बेबी, कैसे हो। तो एक बेबी आपके सामने है, माशाल्लाह कितनी ज़्यादा अच्छी ग्रोथ है, गोलू मोलू है अल्हम्दुलिल्लाह। और इसकी माँ ने भी इसको अच्छी फीड कराई है, ये मुझे लगती है इसकी माँ, क्योंकि यही अनोखा इनके पास बैठी रहती थी। और अल्हम्दुलिल्लाह इसने अपनी हमारी बड़ी फीमेल से ज़्यादा अच्छी केयर की दी है। और ये तीनों बच्चे आप लोग देख सकते हैं पहले वालों से बहुत ज़्यादा प्यारे हैं, बहुत ज़्यादा गोलू मोलू हैं। अभी ज़्यादा इनके करीब नहीं जाते वरना फिर छींके लग जाएंगी, सारी वीडियो ख़राब हो जाएगी। और ये रहा हमारा सेकंड बेबी, जिसके अंदर शैतानी बहुत ज़्यादा है। ये देखें पट्टे खा रहा है, अल्हम्दुलिल्लाह सेल्फ भी हो चुके हैं, तो ये पट्टे भी खाते हैं हम माशाल्लाह से। और ये जो है ये वाला बेबी सबसे ज़्यादा एक्टिव है, यानी ये छलांगे मारता है। जाओ ज़रा जाके दिखाओ ज़रा, प्याला सा बेबी। अब तो क्योंकि हमारे साथ बहुत ज़्यादा सेटल हो चुका है इस वजह से अब नहीं मारा यार, पहले जो है ये बहुत ज़्यादा छलांगे मारा करता था। और तीसरा बेबी भी आपको दिखा देते हैं जो कि यहाँ पर बैठा हुआ है। तो ये हमारे पास थर्ड बेबी हमारा, और ये भी आप देख सकते हैं ब्लैक एंड वाइट में है। बाकी ये एक बेबी जो है ये ब्राउन और वाइट है, और बाकी दोनों बेबीज़ हैं ये ब्लैक एंड वाइट, हमारे प्यारे प्यारे से बेबीज़ हैं। और माशाल्लाह हेल्थ आपके सामने ही है। तो इसको जो है अभी हम बेबी को वापस छोड़ देते हैं ताकि ये जो है खाना खा ले अपना। और वैसे भी आज हमने जो है आपको ये नहीं दिखाना था, बस ये सामने आ गए तो हमने जो है आपको दिखा दिए। हमने जो है इसके ही साथ वाले केज के अंदर जाना है और आपको वहीं पर कुछ दिखाएंगे। और तो चलें फिर टाइम वेस्ट नहीं करते, हम जो है इनके पट्टे आगे रख देते हैं। इंशाल्लाह मैंने कल जो है इस केज की सफाई भी कर देनी है, तो ये साफ़ सुथरा हो जाएगा दोबारा से। तो अभी जो है इस केज को बंद करते हैं। ये लो उधर। तो फ्रेंड्स आप लोग एक और बात भी बताते हैं कि यहाँ पर जो है सिर्फ ये हमारे पेट्स जो हैं ये खाना नहीं खाते, जो भी बाहर से हमारा जैसे चिड़ियाँ होंगी ये सारी जो है ये हमारे पास से ही खाना पाना करती हैं। पानी जो है वो वहीं पे पड़ा होता है और ये वहाँ से पानी नहीं देती है। और जो सुबह लूसन में यहाँ पर लाता हूँ इसके अंदर से 2-3 डंडियाँ हम यहीं पर छोड़ देते हैं, और जो भी गिरी भी रह जाती हैं वो जो है वो यही खाती हैं। और अल्हम्दुलिल्लाह इनका भी जो है हमारे पास यहाँ पर लाइफ सेट चल रही है। तो हम जो है पहले इनके अंदर दाना डाल देते हैं ताकि कबूतर हमें परेशान ना करें जब हम आपको दिखा रहे हो। और फिर जो है अंदर चलते हैं। तो आप देख ही सकते हैं कितने ज़्यादा मुकाबले हो रहे हैं। और अभी जो है बस इनका टाइम भी वैसे भी हो चुका है खाना खाने का, तो हम जो है इसको यहाँ से खोलेंगे और यहाँ से ज़्यादा दूर हो जाएंगे ताकि इनको जो है आराम से बाहर आने का चीज़ लाइफ मिल सके। रोटी खुल गई है। अब जो है अल्हम्दुलिल्लाह हमारे बहुत सारे कबूतर बहुत बार आ चुके हैं, बस वो एक रह गई है, वो सैलल का फीमेल है, शायद अंडों पे बैठी हुई है, अंडा देना चाह रही है। बाहर क्यों नहीं आती तुम, इसको मैं बाहर निकाल देता हूँ। और बाकी ये जो आप यहाँ पर इस वाली पेटी के अंदर देखेंगे, अगर आपको बाहर से दिख रहा है तो वैसे मैं अभी आपको अंदर लेके ही जाने लगा।
तो ये एक अंदर रह गई थी, इसको भी बाहर नहीं। और नहीं कैमरा मुझे ही देते हैं, मैं आपको अंदर ही दिखाता हूँ। तो चले फिर अंदर चलते हैं। और मैं बाहर गया था दोबारा, तो भैया दोबारा आ चुका हूँ। तो ये जो है यहाँ पर आप देख सकते हैं, ये हमारे पास हमारे पहले आपको याद होगा डैनिश कबूतर का ये वाली पेटी थी, मगर डैनिश कबूतर को इस वाली पेटी से बेदखल कर दिया गया भाई नए कबूतर जो हम लेकर आए थे उनके अंदर से। और फिर जो है हमारे डैनिश कबूतर ने यहाँ पर अपना पेड़ बनाया और यहाँ पर अंडे दिए, जिनके अंदर से एक अंडा ख़राब हो गया था और एक जो है यहाँ पर बेबी आया। तो बेबी को बाहर निकालते हैं। बेबी कैसे हो, आओ आ जाओ, हेलो करो, हेलो करो। तो ये फ्रेंड माशाल्लाह से प्यारा सा हेल्दी बेबी, और इसकी जो है बहुत अच्छी केयर कर रहे हैं इसके पेरेंट्स। और कहाँ जा रहे हो, इधर तो आओ, इधर तो आओ। वो आपका घर नहीं है, आपका घर इधर है, इधर जाओ, चलो चलो। वो परेशान सा होने लग गया। और अभी जो है इसकी माँ बाहर खाना खाने गई है, वो बाहर से खाना खाएगी, फिर आगे कब फीस करेगी। तो हम जो है और अंदर चलते हैं। तो फ्रेंड्स यहाँ पर आप देख सकते हैं कि माशाल्लाह 2 बच्चे यहाँ पर भी बैठे हुए हैं, और जिनमें से एक तो ये रहा, ये देखिए माशाल्लाह कितना ज़्यादा प्यारा है। ये भी लक्कू कबूतर का बच्चा है, और जो है जाहिर है एक ही पेड़ के बेबी हैं, तो ये दोनों जो है लक्की कबूतर के बच्चे माशाल्लाह माशाल्लाह। ये जो है अभी नए आए हैं, दो दिन हुए हैं इनको अभी निकले हुए। तो आप लोग बताएं ये वाले आपको कैसे लगे हैं। माशाल्लाह अभी तो गंजे ही हैं, गंजे। तो हम जो है फ्रेंड्स जो आपको दिखाने के लिए अंदर आए थे वो दिखाते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ये 2 कबूतर और हैं, लकी कबूतर के बच्चे। ये दोनों इकट्ठे ही पैदा हुए थे, मगर फिर भी आप लोग देख रहे होंगे कि ये छोटा रह गया। तो इसकी वजह है क्योंकि हमारा जो ये वाला छोटा सा बेबी है, इसकी जो चोंच है वो टेढ़ी है, इसकी वजह से शायद फीड सही से नहीं कर पाता है। तो इस वजह से जो है ये थोड़ा छोटा रह गया। बाकी ये दोनों एक ही टाइम जो दोनों पैदा हुए हैं, और आप इसका साइज़ भी देखें। और तो बाकी आप लोग देख ही सकते हैं कि इसका साइज़ बहुत छोटा रह गया। और इसके एक और मसला भी है कि जो है ये यहाँ पर आता और यहाँ से बाहर गिर जाता है। इसको पता नहीं क्या दौड़ा पड़ता है। तो इसको भी कल भी मैंने जो है उठा के ऊपर रखा है, लेकिन बहुत ज़्यादा अच्छी फीड तो इसको नहीं मिल पा रही क्योंकि इसकी चोंच जो है टेढ़ी है और इसका फीड करना थोड़ा सा मुश्किल है। मगर फिर भी इसकी मदर जो है वो इसको फीड कराती है, और ये उसी की वजह से जो है अभी तक यहाँ पर जिंदा है। हेलो बोल दो सबको। ये भी जो है लकी कबूतर का बच्चा है। अगर मैं जो हूँ इसको रोज़ देखता हूँ, अगर इसकी जो है किसी दिन मदर ने इसको फीड ना कराया हुआ तो हमारे पास जो आपको पता ही है चिंटू मिंटू की सिरिंज पड़ी हुई है, ग्रेस भी पड़ी हुई है, तो हम जो है इसको ग्रेस से फीड करा देंगे। हेलो। तो बाकी जो है सारी पेटियाँ खाली होंगी, फिर भी चेक कर लेते हैं। यहाँ पर अंडे पड़े हुए हैं, और ये सैडल पर अंडे हैं, लेकिन सैडल बैठती इधर पागल। और ये भी पेटी खाली है, ये हमने नहीं लगाई, ये भी अभी खाली है, ये वाली भी अभी खाली है, और ये वाली भी। और वैसे भी फ्रेंड्स अभी हम लोगों ने जो है दोबारा इनको यहाँ पर अंडे नहीं देने देने, क्योंकि अब जो है यहाँ से शिफ्ट हो जाएंगे, जो कि इनका नया केज है वहाँ पर, और बड़े पेड़ वहीं पर होंगे। जो बच्चे वहाँ से निकलेंगे वो सारे इस तरह केज के अंदर आ जाएंगे, और फिर इधर से आगे जिसको भी अगर किसी को देने होंगे या शॉप पर देने होंगे जो भी है वो फिर यहाँ से आगे चलेंगे। तो चले फिर यहाँ से बाहर चलते हैं। और गर्मियाँ आ गई हैं दोबारा से, तो आप लोग देख सकते हैं पसीना दोबारा आना शुरू हो गया। तो चलो बाहर। तो फ्रेंड्स ये जो अभी बाहर आए हैं हम, और ये जो है सारे अपना दाना खा रहे हैं। कुछ इनमें दाना खा रहे हैं, कुछ जो है इधर उधर घूम रहे हैं, जो कि नेचुरल अपनी जो ग्रिट होती है वो खा रहे हैं। हमने जो है इनको आर्टिफिशियल डाली थी, लेकिन वो जो है इन्होंने ख़त्म, कुछ ज़्यादा अच्छा रिस्पॉन्स नहीं दिया था। तो ये जो है बाहर से ये जो भी इनको इधर से अच्छा मिलता है, ये वो जो है निकाल के खा लेते हैं। और इसके भी जो है आपको ये भी दिखा देते हैं। देखें हमारी पास यहाँ पर 3 बच्चियाँ हमारी बाहर आ चुकी हैं फीमेल। ये जो है 2 अंडों पे बैठी हुई हैं, और ये वाली जो है वो वैसे ही बाहर घूमती रहती है, क्योंकि वहाँ से इसने जाली तोड़ी हुई है, और ये जो है खुद ही रोज़ बाहर आ जाती है। कितनी बार हमने जाली रिपेयर करी है, मगर इसको कोई चैन नहीं है, फिर तोड़ देती है, फिर बाहर आ जाती है। तो हम जो है अभी डालने लगे अपनी बकरियों के लिए पट्टे अपनी खुलरी के अंदर। और आप लोग बाकी मैंने आपको लास्ट टाइम जो है रात के टाइम दिखाया था ये वाला केज हमारा, लेकिन जो है जो मैंने आपको बताया भी था, मैंने टोटो के लिए बनवाया था, मगर इसमें जो है कब्जा हो गया इन काली काली मुर्गियों का। तो कोई बात नहीं, हम जो है टोटो का घर यहीं कहीं और आसपास बना लेंगे। वो वाला घर आजकल खाली चल रहा है, तो क्योंकि उसके अंदर जो है कुछ ऐसी चीज़ हम लाएंगे जो कि ज़्यादातर पानी से रिलेटेड हो।
क्योंकि वो जो है फिर बहुत बाहर निकलेगी वहाँ से अंदर, और बकरियाँ वैसे भी ख़राब कर देती हैं। तो जो ज़्यादातर बकरियों के साथ सेटल हो जाए, बाहर कहीं ना जाए, तंग ना करे ज़्यादा, तो हम जो है वो चीज़ लेकर आएंगे। बाकी ये जो है कबूतर बंद कर पहले हम जो है पट्टे डाल लेते हैं, और 3 दिन में कबूतर अपना दाना खा लेंगे, फिर जो है हम अंदर चलेंगे और जाके अंडे देख के आएंगे, क्योंकि यहाँ पर जो है अपनी हमारी मुर्गियाँ को अंडे देने का शौक है। तो ये जो है अभी वहाँ पर पीछे दोनों बैठेंगे, बाहर में खाना थोड़ा बहुत खा के आ देंगे। बाकी इनका खाना भी बाहर ही है, मोली जाके इनको बाहर देंगे। ड्रैगन फ्लाई का बच्चा भी जो है अलहम्दुलिल्लाह बहुत ज़्यादा बड़ा हो चुका है, वो देख सकते हैं आप। और हम जो है ब्लॉग को यहीं पर खत्म करते हैं। अगर आपको आज की हमारी वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा, बेल आइकन को ऑन करना ना भूलिएगा। हम आपसे मिलेंगे इंशाल्लाह किसी नेक्स्ट वीडियो के अंदर किसी और टॉपिक के साथ। तब तक के लिए मुझे दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफिज़। लोगों को कभी मैं खोलता हूँ बाहर जाकर खाना खा